असलम मेरा नाम मानूर सईद है आई एम फार्मेसी स्टूडेंट एंड करंटली वर्किंग एज अ वॉन्टियर फॉर पी आर सी एस हमने इससे पहले भी बहुत से फलाई इदारों के साथ काम किया और हेल्थ सेक्टर से ताल्लुक़ रखने की वजह से मेरी हमेशा से ख्वाश थी कि मैं लोगों की फलाह के लिए कोई काम कर सकूँ पी आर सी एस का शुक्रिया कि उन्होंने हमें वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जिसके ज़रिए हम लोगों की फ़लाह के लिए कोई काम कर सकते थे और कोविड से मुता लोगों को आवाम को एक ऐसे खतरे से आगाह करना चाहते थे जो कि आगे चल के हम सब के लिए बहुत बड़ी मुश्किल का बास बन सकता था और वह है पानी का मसला जो कि एक बहुत बुनियादी ज़रूरत है और इस मसले को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता My name is and and I'm pharmacist and I'm pharmacist working as a volunteer for PRCS. बेसिकली जिस प्रॉब्लम पे हम आज फोकस करना चाहते हैं वो है वाटर शॉर्टेज इट इज़ अ लॉन्ग टर्म इशू और हमने और बहुत सी कंट्रीज ने इसको पहले भी फेस की है लेकिन आफ्टर कोविड वी कैन सी दैट देर मेनी कंट्रीज दे आर फेसिंग दिस क्राइसिस एंड गॉड फॉरविड हम भी इसको फेस कर सकते हैं इफ़ यू रिलेटेड टू कोविड तो हमें सजेस्ट किया गया है कि हम ट्वेंटी सेकेंड्स अपने हाथ धोते रहें वट पीपल डू इज दैट वो ट्वेंटी सेकेंड्स वो टैप ओपन करके वहाँ पानी बेहतर रहता है एंड दे कीप ऑन वॉशिंग देयर हैंड्स सोनर रोलेटेड दिस कैन भी द लीडिंग फैक्टर टूवर्ड्स द वॉटर स्कासिटी अदर देर आर मैनी अदर फैक्टर्स विच कैन लीड इट इज लाइक दे आर पॉपुलेशन ग्रोथ अर्बनाइजेशन इंडस्ट्रियल लेवल पर हमारा कितना पानी ज़ाया हो रहा है इसी तरह क्लाइमेट चेंज बारिशें नहीं हैं सो दीज ऑल फैक्टर्स विल बी द मेन लीडिंग थिंग टूवर्ड्स दिस क्राइसिस ट इज़ द प्रोविजन ऑफ अ बोरिंग सिस्टम उस एरिया में जहाँ पर लोगों को पानी की किल्लत होती है या उनको साफ़ पानी मैसर नहीं होता उस एरिया में एक बोरिंग सिस्टम को इंट्रोड्यूस करना ताकि वो लोग जो कि पानी की क्राइसिस को फेस कर रहे हैं अभी से ही वो उस क्राइसिस से फर्स्ट ऑफ आल निकल सकें वेरी लॉन्ग लास्टिंग टेक्निक एंड होपफुली इट कुड इंक्रीज द अमाउंट ऑफ वाटर दैट वी हैव विद इन अवर कंट्री सो देट इज़ द इंस्टॉलेशन ऑफ द वॉटर हारवेस्टिंग पिट्स ये पिट्स आपके घरों में ही इंस्टॉल किया जाता जा सकता है बट इफ़ यू वॉन्ट टू वर्क ऑन इट ऑन बहुत बड़े सतह पर अगर हम इस पर काम करना चाहें तो इसको एक स्पेसिफिक एरिया में भी बड़ा सा इंस्टॉल किया जा सकता है ये बारिश का तमाम पानी को जमा करके उसको फिल्टर आउट करके उसको ड्रिंकेबल एंड यूजेबल बना दें